चलो बच्चों, आज हम जाने वाले हैं कहीं। चलिए देखते हैं क्या मिलता है। ओ तेरी तो जेसीबी मिल गया। चलो बढ़ते हैं और एक जगह पर अपने बाड़े में ले जाकर खाली करते हैं। चलिए चलिए चलिए। चलो भाई, गाड़ी थोड़ा धीरे है। चलो आ गया हमारा बाड़ा। चलो खाली करो। चलो दूसरे के लिए निकलते हैं। अब भाई यार, हाथी मिल गया देखो। अरे यार, ये तो मरा हुआ है। चलो इसे भी लेके चलते हैं। और तेरी तो हमारा हाथी भी आ गया है भाई बाड़े में। चलो इसे भी खाली करते हैं। अब क्या मिलता है देखते हैं। चलिए भाई, ओ तेरी घोड़ा मिल गया। चलो इसे भी लेकर चलते हैं। चलो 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 भैया, चलो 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 खाली कर देते हैं। चलिए खाली करते हैं भाई। अब निकलते हैं दूसरे के लिए। चलो अब क्या मिलने वाला है आप लोग बताइए बच्चों। ओ तेरी तो बस मिल गया। चलो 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 बस भी लेकर चलते हैं। क्या बात है यार, आज तो बहुत सी चीज़ें मिल रही हैं। चलो अब निकलते हैं, वापस कहीं जाते हैं भाई। क्या मिलेगा आप गेस करो बच्चों। चलो, ओ तेरी तो छोटा डंपर। टिटिक टिटिक, चलो चलो भाई, चलो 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 चलो। चलो बाड़े में लाकर खाली करते हैं। चलो अब निकलते हैं, बस अपना लास्ट बाकी है भाई। ओ तेरी तो ओ डंपर मिल गया दूसरे कलर का भैया। आज तो मज़ा आ गया भाई। बच्चों कमेंट एंड लाइक करें।